मेडिकल इक्विपमेंट सप्लायर्स। ये गवर्नमेंट टेंडर मिस मत कीजिए। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी ने 4 आईसीयू वेंटिलेटर्स V2 की प्रोक्योरमेंट के लिए एक 2 पैकेट बिड टेंडर इनवाइट किया है। अगर आप आईसीयू वेंटिलेटर्स मैन्युफैक्चर या सप्लाई करते हैं तो ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ बिजनेस करने का एक अच्छा मौका हो सकता है। गवर्नमेंट टेंडर्स सिर्फ एक ऑर्डर नहीं बल्कि आपके बिजनेस की क्रेडिबिलिटी और फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज को भी बढ़ा सकते हैं। और याद रखिए, इस टेंडर में अप्लाई करने की लास्ट डेट 5 अगस्त 2026 है। अगर आप इस टेंडर की कंप्लीट डिटेल्स, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स या बिडिंग प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं तो आज ही ग्रो इंडिया से कांटेक्ट करें। सही गाइडेंस के साथ गवर्नमेंट टेंडर प्रोसेस को और आसान बनाइए।